हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल आलोक टॉक। दोस्तों, आज हम बेगूसराय का कार्यपालक सहायक का जो टाइपिंग टेस्ट हो रहा है 29 जनवरी से 31 जनवरी तक, उसका टाइपिंग टेस्ट का मार्कशीट आ चुका है 29 जनवरी का। आप यहां से देख सकते हैं एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट 2018 मार्कशीट। इसको आप क्लिक करके आगे जाइएगा। यहाँ पे देख सकते हैं मार्कशीट ऑफ एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट कंप्यूटर टाइपिंग टेस्ट 2018 ऑफ 29/1/2019। डाउनलोड यहाँ से कीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में हम दे दिए हैं। हमने पहले से ही डाउनलोड करके रखा हुआ है। तो यहाँ आप देख सकते हैं यहाँ पे एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट रिक्वायरमेंट 2019। इसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे एग्ज़ाम वेन्यू डिस्ट्रिक्ट कंप्यूटर सेंटर सब डिवीजन ऑफिस कैंपस बेगूसराय। आप यहाँ पे देख सकते हैं एप्लीकेशन आईडी, एप्लीकेशन नेम है, फादर्स नेम है, जेंडर है, कैटेगरी है, मैट्रिक परसेंटेज है, डेट ऑफ एग्जामिनेशन है, रिपोर्टिंग टाइम है, अटेंडेंस है, टाइपिंग मार्क्स है हिंदी इंग्लिश का और टोटल है 29 जनवरी का। आप यहाँ पे देख सकते हैं। आप यहाँ पे देख सकते हैं। इसमें गौर करने वाली बात यह है कि आप यहाँ पे देख सकते हैं बहुत सारे छात्र जो है ना एब्सेंट इसमें हो रहे हैं। प्रेजेंट होने वाले की संख्या बहुत कम है और जो प्रेजेंट भी हो रहे हैं उनका टाइपिंग टेस्ट काफ़ी मतलब कि वीक जा रहा है। अब देख सकते हैं यहाँ पे टोटल मार्क्स 7 है, 5 है, 4 है। 28 तारीख को भी काफ़ी बच्चे एब्सेंट हुए थे, इसलिए इसमें चांस है ज़्यादा होने का। आप यहाँ पे सर्च करके देख सकते हैं। अगर आपका WPS रीडर है तो आप यहाँ से आके और ये आप यहाँ से आके और ये सर्च कर लीजिएगा। इसमें यहाँ आप देख सकते हैं, यहाँ पे है व्यू में आके मिलता है सर्च इन डॉक्यूमेंट। मान लीजिए कि हमने मनीष कुमार है, मनीष कुमार यहाँ पे सर्च किया। मनीष केवल सर्च कीजिएगा, जितना भी मनीष होगा यहाँ पे आ जाएगा। इस तरह चेक कर सकते हैं, कुछ भी डाल के अपना चेक कर दे, फादर्स नेम, एप्लीकेशन आईडी, कुछ भी। बाकी वीडियो में आज इतना ही था, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। बाकी जानकारी के लिए बने रहे, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद।